इसका बेबी तो आराम से बैठा हुआ है। पीछे ये देखिए नज़र आ रहा होगा आपको, ये बैठा हुआ है और इसके सामने ये देखिए बर्ड ये नहीं जाते इतना क्योंकि ये छोटे हैं ना। हमारे को लेटा हुआ है, खा पी के आराम से बाकी बजे फिर रहे हैं। ये देखें ये वजह भाग गया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों हमारे ना तोते का जो बच्चा था बजीज वाला वो बहुत बड़ा हो गया। अब देखें इनके पर भी निकल आए हैं। तो दोस्तों वो दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ से। ये देखें मैं ऊपर से जाकर उठा देता हूँ, कुछ भी नहीं रहना चिन्ह से उठा देता हूँ। ये देखें उठा फिर दिखाऊँगा। वो बैठा हुआ है तो अच्छा इसको मैं बाहर निकालता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मुझे काटने की कोशिश कर रही है। देखिए आगे ये देखिए मैं उंगली करूँ ना निकालने के लिए। ये देखें दूसरे पर जिसको भी करूँगा ना, ये देखें इसको पकड़ा ना, ये देखें इसके साथ लड़ाई हो जाएगी इसकी। इसको ऐसे पकड़ के निकाल लूँगा। ये अभी छोड़ देते फिर आपको निकालता हूँ। इसको निकाल के फिर मैं आपको दिखाऊँगा कैसे निकालते हैं। तो मैं हम उसको निकालते हैं तब तक मैं आपको ये दिखा देता हूँ। ये देखें हमारे ये इन्होंने लब बड़े यहाँ पर बैठने लग गए अब कुर्जियों में अपनी। ये देखें आराम से बैठे हैं। ये देखें फिर ये पानी भी दिया हुआ है। तो दोस्तों ये देखें ये बैठे हैं यहाँ पे, खाना सारा कुछ दिया हुआ है। ये देखें फिर रहे हैं ये खाना खाते हुए। ये देखें ये सारा कुछ है और ये बैठे हैं। तो दोस्तों मैं ये खोल लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। ऐसा इस तरह नज़र नहीं आएगा, जाली नज़र आ रही है पिंजरा। ये देखें ये ऊपर से देखें सारे नज़र आ रहे हैं। ये बैठे हुए हैं ऊपर आराम से बैठे हैं। ये देखें बच्चे कैसे बैठे हैं। ये देखें सीटियाँ मार रहे हैं, पता नहीं कैसी आवाज़ निकाल रहे हैं। इनकी आवाज़ ऐसी लगी मुझे लगता है। ये देखें झूला इनका कैसे ले जा रहा है। ये देखें बैठे देखी जा रही है और ये बैठे हैं। तो दोस्तों हमने इसको पकड़ लिया। ये देखें ये शिकारी थी, इसको हमने पकड़ लिया। ये देखें आराम से बैठी है। हमने निकाला हुआ कितनी दंदियाँ काट रहा है मुझे। देखें दंदी काटने की कोशिश करता है, आराम से बैठा है। ये देखें आवाज़ निकाल रहा है। ये देखें दंदी काटता है बहुत ज़ोर की। ये बहुत ज़ोर की दंदी काटता है। ये देखें बैठा है आराम से। कौन से पूँछ देखें इसकी, ये निकलने वाली है, आहिस्ते आहिस्ते निकल आएगी। ये निकल गई है बिल्कुल, मतलब निकल रही है, अभी छोटी है निकल गई है। ये देखें पीछे ऐसे निकले हुए हैं बाल ये, और ये पर भी देखें आहिस्ते आहिस्ते निकल आएगा इसका। ये देखें आहिस्ते आहिस्ते बड़ा हो रहा है ये। वो देखें तोता उड़ के यहाँ आ गया हमारा, उड़ ही ना जाए कहीं, पकड़ लो उसको। ये देखें ये ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा है, पता नहीं क्या हो गया इसको। और गिर जाएगा। देखें ये निकला हुआ है, ये आराम से बैठा है। इसको हम बंद कर देते हैं, ज़्यादा हवा ना लग जाए। इसने इसका पोटा भी फूल रहा है। ये देखें पोटा वगैरह सारा कुछ फूल रहा है। इसको बंद कर देते हैं। इसको हैंड टाइम नहीं कर सकते क्योंकि एक ही अकल होता है इनको। इसको बंद कर देते हैं, उसके पास ही लेके चलते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ से बंद कर देते हैं। ये देखें ये चिकनी बैठी है, अपने बच्चे को अंदर कर लिया है, अंदर खुश सी रहेंगे। ये देखें अंदर फिर रहे हैं। अब इसको बंद करके रख देते हैं ताकि ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो। ढक्कन भी लगा के आपको तो दिखा देना बस, अब दिखाना टाइम मरीज़ हैं वो तो फिर रहे हैं। ये देखें ये बैठे हैं। ये देखें इसको पकड़ता हूँ। ये देखें आपको ये दर्शक दिख रहा होगा, ये भाग गया। ये देखें ये रहा, क्यूट है ये तो। ये देखें गया, इसको बंद भी कर देते हैं। हमारे खरगोश ने ये सारा ये देखें खा लिया, ये गंजी कर दी है पूरी। खजूर इतनी बड़ी थी, ये इतनी बड़ी हो गई थी। ये देखें यहाँ से इन्होंने खरगोशों ने खा के ऐसा कर दिया। साले हमारे टेम खरगोश ने बिल्कुल टेम है। ये देखें भाग गया है बिल्कुल टेम, रुक जा, तो भाग गया। और हमारी बच्ची ने खड्डा कर लिया यहाँ पे, ऐसा लग रहा है कि सांप ने खड्डा किया है। यहाँ पानी जमा हुआ था ना इसलिए खड्डा कर लिया इन्होंने। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, मैसेज सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।